हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हमारा इन्फिनिक्स फ़ोन है तो इन्फिनिक्स फ़ोन के कैमरा सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में फ़ोटो क्लिक साउंड है तो फ़ोटो क्लिक साउंड को आप कैसे ऑन करके फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं इन्फिनिक्स फ़ोन में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन्स तरीके से शो हो रहे हैं, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ऑल आइकन्स ओपन आएंगे, फिर आपको क्लिक कर देना होगा कैमरा आइकन्स पे। क्लिक करते ही जो कैमरा आइकन है इस तरीके से ओपन आएगा। तो आप देख सकते हैं कि जो फ़ोटो क्लिक साउंड है इसको आप कैसे ऑन कर सकते हैं, यानी इनेबल कर सकते हैं। सबसे पहले जाएंगे इस ऑप्शन पे। इस पे जाते ही हमारे पास से कुछ ऑप्शन आ गया। तो फ़ोटो क्लिक साउंड को इनेबल या ऑन करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे तो ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद जब आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो जो साउंड है इस तरीके से शो हो जाएगा। इस तरीके से शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप फ़ोटो क्लिक साउंड को ऑन कर सकते हैं इन्फिनिक्स फ़ोन के कैमरा ऑप्शन पे जाकर। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। और थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतजार करें।